ये देखिए नींबू का पौधा है, इतना बड़ा, बहुत बड़ा हो गया है। और ये देखिए इसमें नींबू फरा हुआ है, दिख रहा है। देखिए नींबू है, बहुत सारा नींबू है, बहुत सारा है नींबू। इधर से दिखेगा बहुत सारा नींबू, इतना ज़्यादा है फरा हुआ नींबू। देखिए गर्मी के दिन में नींबू का जूस बना के पीजिए, शरबत बनाइए।